तो भाई जिसका डर था वही हुआ। क्या हुई? आपके कहने पर भाई ने ओला का F99 Pro खरीद लिया रिव्यू के लिए, क्योंकि आप लोगों की डिमांड आई थी भाई कि फुल साइज कीबोर्ड लेकर के आओ यार, जो कि मैकेनिकल भी हो, वायरलेस हो, स्वैपेबल हो, गास्केट स्ट्रक्चर पर भी बेस्ड हो। लेकिन गड़बड़ हो गई कुछ। ओए ओए ओए, तो भाई यहाँ पर मसाला भर दिया इन्होंने। देख सकते हो भाई एकदम कमाल की पैकेजिंग में हमें कीबोर्ड देखने को मिलता है। यहाँ पर डबल इंजेक्शन वाली की कैप्स हैं, लाइट ग्रे से डार्क ग्रे का है ना, यहाँ पर ग्रेडियंट इन्होंने मेंटेन कर रखा है, जो कि भाई इसके लुक को है ना एकदम सेक्सी बना देता है। और यहाँ पर भाई एक ये RGB वर्टिकल लाइट बार दिया है। और भाई अगर मैं इसकी नोब की बात करूँ तो भाई एकदम कमाल की नोब दी गई है, रोटरी नोब है। और अगर आप प्रेस करेंगे तो अलग अलग RGB के इफेक्ट्स में ही घुस जाएगा। बता दूं यहाँ पर नींबूस के B3 स्विचेस दिए गए हैं। और जहाँ तक बात है भाई इसकी खटर पटर की साउंड की, गचरा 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 गचरा